Good morning, young and bright future of India. And let's see, I am able to make you focus 1 hour only on my talk. And what I say, try to live in this moment, you are going to cherish this moment whole life. You know why I am this much of confident? Because I am in front of you. Honestly, I am going to give my 60 minutes of life to you. And what I feel, life is basically time management and nowadays feeling management. That guy drinking water means he is not able to. गर्मी है थोड़ा सा, ये जरा इलेक्ट्रिकल सिस्टम ठीक हो जाए तो शायद हमारा आपका कनेक्शन बेटर बनेगा। ठीक आवाज आ रहा है? ठीक है, अगर खराब है तो मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ। हाँ, मेरी आवाज आखिरी तक जा सकती है। लाइफ इज बेसिकली नाउ इडेज, थोड़ा सा कम और कर ले, फीलिंग मैनेजमेंट। लास्ट टू इयर्स यू आर स्टडिंग ऑनलाइन, एम आई राइट और नॉट? एंड योर कंप्यूटर इज करप्टेड विद सो मेनी वायरसेस। Your computer, which is of infinite TB hard disk, which is having, but RAM, which is not always inbuilt. I think all of you understand about RAM, am I right or not? And the God gift is this, that you can change your RAM whenever you want. Hard disk you cannot change, it is inbuilt. And hard disk is not 1 GB, 2 GB or 1 TB. It is infinite TB hard disk is available. Your mind is having 85 billion neurons. And honeybee, you know about honeybee? How many neurons you can guess? 960,000 neurons in honeybee. And you are having 86 billion neurons, 86 billion. In comparison to honeybee, just see the percentage of neurons you are having. And just anytime, I know all of you are well equipped with your mobile phone and your laptop and all. Am I right or not? Just go through the story of honeybee. Just go through how honeybee is making honey. You will be amazed and surprised only with 960,000 neurons how she's making honey. And you are having how many neurons? 86 billion. That is also called brain cells. In the last 2 years, you have added so many viruses that there is a need of antivirus. I am here to share my experiences. People know me as a storyteller. I tell stories. I share my points which I am writing for the students. I am here to share some stories and some points with you. Just how to make your mind free. I was talking, that guy was drinking. I am talking. 99% people in this hall are fully concentrated and focused. Why teachers have arranged only 2 batches? Because in the beginning they want to see that ye jo 2 batches hain jinko so called NTSC scholar abhi se bol sakte hain. NTSC scholar inko bulate hain, let them listen. If they are more concentrated and focused, then we'll think of to call other batches to listen these type of lectures. Just see the effect of environment. If you are in proper guidance and proper environment, you can do the miracle. See the example, live example. Now nobody is interested to talk. Even on phone. See, everything is changing. I will show you at the end of lecture, your mind is going to feel happy. You are going to smile in the end. Even that guy who is angry with me, he is going to smile in the end. Why? Because he is
full of energy. At this age, you are full of energy. You are courageous in comparison to others. If here you channelize your energy, nobody can stop you to get the success. You know what is the meaning of success? Just be happy. This is absolutely absurd idea. Wrong number dial kar diya kisi ne aapke dimag mein. 90% lana hai. NTSC qualify karna hai. Doctor banna hai. CA banna hai. This is absolutely wrong idea. अपने घर में ही देख लो एग्जाम्पल के तौर पे, आपकी फैमिली, आपके रिलेटिव की फैमिली कितने लोग एंजॉय कर रहे हैं, दिन भर भागते रहते जॉब में, दिन भर लगे रहते फोन पे, कितना एंजॉय कर रहे हैं. यू वॉन्ट टू बी सक्सेसफुल पर्सन, देन यू हैव टू मेक योर माइंड फ्री, लेट इट फ्लाई एंड देन सी दिस माइंड इज गोइंग टू डू द मिरेकल. एंड दैट वॉट which I want to show you here in this next 55 minutes. 5 minutes ye liye pata bhi nahi chale na abhi story aayegi to 55 minute par baat nahi karte hain aur last mein main puchunga aur 5 minute to aap chillayenge yes sir chalte raho mera vaada hai 100% jo is room mein crowd baitha hai mera vaada hai ki wo bolega abhi aur 5 minute kyun nahi. लेकिन हमें रुकना पड़ेगा क्योंकि हो सकता है आपकी बसेस का जाने का टाइम हो जाए. सर लोग मुझे जरूर रोकेंगे, मैं भूल जाता हूं, मुझे रोकना पड़ता है. लोग स्टूडेंट भी भूल जाते हैं जब मैं बोलूंगा. जानते हैं क्यों भूल जाते हैं? एक कविता चलेगी अच्छी लगे तो थोड़ा मुझे भी मोटिवेट करना है, समझ गए ना? तालियां, ऐसा कवि को जरूर चाहिए होता है. ये आपके लिए है, ये मेरी फीलिंग्स है, ये जीवन का सत्य है. आज जो मैं पूरे नेक्स्ट 53 मिनट्स आपसे डिस्कस, घड़ी नहीं होती मेरे पास, टाइम बिल्कुल चलेगा टक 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 एकदम. सुबह 5:30 पे उठना है, 5:20 पे उठ जाता हूँ, अलार्म बंद करता हूँ कि भैया परेशान मत करो, उठ गया. ऐसा आप भी कर सकते हैं. ये कविता तो सुनिए फिर आप कर सकते हैं. आज की ये पोइम, जो पहली पोइम है, ये आज का मेरा पूरा लेक्चर होगा आपके लिए. कि तुम क्या हो, तुम नहीं जानते कि तुम क्या हो, ये दुनिया जमी तो तुम आसमां हो. हिंदी समझ में आती है ना? तुम नहीं जानते कि तुम क्या हो, ये दुनिया जमी तो तुम आसमां हो. फिर क्यों धमनियों में रक्त जमा हो, फिर क्यों धमनियों में रक्त जमा हो, क्यों चपला प्रवाह हो. चपला मीन्स बिजली. थोड़ा हिंदी पढ़ते ना, अभी तो चलती होगी ना, टेंथ में है ना. फिर क्यों धमनियों में रक्त जमा है, क्यों बनकर अमृत ज्ञान का, भर दो लोगों के जीवन में रस प्यार का, और छा जाओ इस दुनिया पर ऐसे कि आ गया हो आत्मा जमी पर जैसे. लगता है आनंद नहीं आया. अगले 50 मिनट्स में मैं दिखाऊंगा कि आप क्या कर सकते हैं, कितना पावरफुल है आपका माइंड. 86 बिलियन न्यूरॉन्स हैं, जिसका 1% भी तमीज से यूज नहीं कर रहे आप, तब आप यहां तक पहुंच गए. अगर 10% यूज कर लेंगे तो अल्बर्ट आइंस्टाइन बन जाएंगे. 10% बालिका क्यों भैया, अल्बर्ट आइंस्टाइन क्यों बन जाए? गुड क्वेश्चन. आपने नहीं पूछा, मैंने पूछा. हम तो पेले बनेंगे, मैराडोना बनेंगे, साइना नेहवाल बनेंगे, पीवी सिंधु बनेंगे. किसने रोका? मैंने नहीं रोका. आई एम नॉट हियर टू टेल यू, आई एम नॉट गोइंग टू टेल यू दैट. आई एम जस्ट हियर टू टेल यू, एक्सप्लोर योर माइंड. Let it be free. खा लिया आपके दिमाग को मोबाइल ने. आज ही की एक अमेरिकन जो डॉक्टर्स की एसोसिएशन है, उसने रिकमेंड किया ऑल अमेरिकन चिल्ड्रन है उनको, जो 3 to 17 years old है, उनका डिप्रेशन टेस्ट करो. डिप्रेस्ड है,
3 to 17 years. 17 से ऊपर वालों को वो तो सालों से डिप्रेशन टेस्ट कर रहे हैं, यहाँ तो कोई पूछता भी नहीं आपको डिप्रेशन है कि नहीं, यहाँ कोई चेक सिस्टम नहीं है, बिकॉज वी आर सो मच सो मेनी, इट इज नॉट पॉसिबल टू मेक दैट टाइप ऑफ सिस्टम इजिली हियर. बट थिंक ऑफ इट, दे आर टेस्टिंग ऑल द स्टूडेंट्स, ऑल द चिल्ड्रन बिटवीन 3 to 17 फॉर डिप्रेशन. व्हाई? बिकॉज आपका जो माइंड है वो सेट हो रहा है, फ्री नहीं है. ऑनलाइन में एक विद्यार्थी से मैंने पूछा, जो बहुत बढ़िया पढ़ने में, जिसके पास नॉलेज भी है, मैंने उसको पूछा, बेटा क्या आपने भी चीटिंग की थी? बोला हाँ सर, एक दो क्वेश्चन तो देखे थे टॉपर बने रहने के लिए. माय गॉड, जैसे उसने बोला मुझे लगा बाकी का क्या हुआ होगा. ये तो चलो नॉलेज वाला बच्चा है, इसको तो चलो जानकारी है, 300 में इसके 280 मार्क्स आए हैं, तो 10 मार्क्स की चीटिंग है, बाकी का क्या? रिजल्ट में देखा था 10th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स का, आउट ऑफ 300 मैंने देखा मैक्सिमम ने 200 के ऊपर परफॉर्म किया, आउट ऑफ 300 अगर मैक्सिमम 200 के ऊपर उस कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसका मतलब ऑल आर IITians. इट इज नॉट पॉसिबल. क्या हुआ? चीटिंग करना सिखा दिया 2 साल में हमें ऑनलाइन में. क्लास में ऑनलाइन क्लास चलते समय वो तो थैंक्स टू स्कूल की कई बार टीचर गुस्से में कैमरा ऑन करवा रहे थे, मैं राइट और नॉट? कुछ टीचर तो और भी सख्त है, यूनिफॉर्म कहाँ है, मैं राइट और नॉट? तो सुना है NTSC तैयारी वाले बच्चे हो, अरे हाँ है ना, तो आप तो सीरियस रहे होंगे, लेकिन अगर इंडिविजुअली मैं एक एक को बुलाऊं और बात करूं सबकी पोल खुल जाएगी. चौकी जितने भी बैठे, मैंने बताया स्टूडेंट वाज गेटिंग द टॉप रैंक, हु इज हैविंग गुड नॉलेज, वो चीटिंग कर बैठा. बेटा आपको दिखाने जा रहे हैं, मेरी कुछ स्टोरीज होती हैं और मेरी स्टोरीज की खास बात होती है, क्यों? क्योंकि बचपन में हमारे टीचर या पेरेंट्स या कोई भी स्टोरी सुनाते थे तो हम क्यों कभी नहीं पूछते थे ये सत्य है क्या नहीं, ये नहीं पूछते थे. लेकिन आज आप क्या है? स्मार्ट. मुझसे ज्यादा, अपने टीचर से ज्यादा, अपने पेरेंट्स से नहीं, ये सत्य है, ये मैं खुल के बताता हूँ, एकदम प्रूफ, हैंड प्रूफ, हर चीज के साथ हैंड प्रूफ लगाता हूँ मैं, बिकॉज आई लाइक हिंदी मोस्ट. अगर आप मेरी SST की क्लास में बैठेंगे तो सबसे ज्यादा मजा आएगा, लेकिन पढ़ाता मैथमेटिक्स हूँ, लेकिन उससे भी ज्यादा मोटिवेशन लेक्चर में मुझे मजा आता है, पोइम्स लिखने में बहुत ज्यादा अच्छा लगता है. मैं एकदम सत्य बता रहा हूँ, आप मुझसे स्मार्ट है. ये मेरा मोबाइल निकाल के आपको दे दे, इसमें 4 चीजें सिखा दोगे सर, ये आपको कुछ आते ही नहीं, इसमें क्या क्या है, बढ़िया फीचर. यू आर स्मार्टर देन द जेनरेशन जो पीछे आपके आ रही है, जो आगे चली गई, जो पीछे आ रही है वो आपसे ज्यादा स्मार्ट होगी, जो पीछे चली गई यानी हम लोग, वो आपसे कम स्मार्ट. इट इज द प्रॉब्लम. अरे भाई ये प्रॉब्लम कैसे हो सकती है, ये तो अच्छी बात है. एक मम्मी आके मुझसे काउंसलिंग लेती है अपने बच्चे के लिए. मम्मी पापा बैठे हैं, मेरा बच्चा तो 3:30 बजे तक पढ़ता रहता है सर. मैंने कहा आप दोनों बाहर जाओ, गेट आउट, बच्चे को बैठा लो. मैंने बेटा 3:30 बजे तक क्या करते? सर वो वीडियो देखते रहते थे. बेटा सर क्लास में क्या करते? सर वो जब मैम पढ़ाना शुरू करते थे, जो मैम क्लास का कैमरा ऑन नहीं कराते थे तो हम सोचते थे कुछ गेम ही खेलने. बीच में सर क्लास चल रहा है, जो दूसरा दोस्त क्लास अटेंड कर रहा है उसने एक जोक भेज दिया, हम जोक पढ़ने लगते थे. यू वुड बी सरप्राइज टू नो मेरे पास आउट ऑफ 150 स्टूडेंट 140 90% प्लस मार्क्स, कितने 90+. They are not able to understand the small, small things which are already given in the 9th and 10th standard. क्यों? क्या problem है? क्या हुआ आपके दिमाग के साथ? इन 2 सालों में कुछ ज्यादा ही नुकसान हो गया. अंत में मैं आपको फॉर्मूला देके जाऊंगा कि कैसे अपने दिमाग को, बहुत जरूरी होता है. आपको पता है कि at the age of 5 जो आपका ये माइंड है, जिसमें कितने भी न्यूरॉन्स बोले मैंने, 86 बिलियन, ये जानते कब आ गए थे? जब आप 5 साल के थे.
यानी जब आप इस दुनिया में आए और 5 साल की एज तक पहुंचे, तब आपका जो माइंड था वो पूरा एडल्ट वाला जो आज माइंड है आपके पास, वो बन गया ऑलमोस्ट। और उसके बाद धीरे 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 क्या शुरू करा गया, घर से, सोसाइटी से और ऑनलाइन में आपके दिमाग में 2-3 चीजें वायरस फिल करना शुरू कर दिए। सबसे खतरनाक वायरस डर, एक डर का वायरस तो बचपन से चल रहा है, याद है बेटा, मम्मी डरा दी थी जल्दी से दूध पी लो नहीं तो वो पुलिस वाले को बुला लेंगे, अरे याद है। और एक और डर बहुत बढ़िया, जल्दी पी लो भूत आ जाएगा। भूत से डर आती, बताओ भूत देखा किसी ने? और देखा भी हो तो भूत से पूछना हाउ आर यू, अरे भैया यू आर एनर्जी बॉडी, आई एम फिजिकल बॉडी, मेंटल बॉडी, एनर्जी बॉडी, आई एम हैविंग 3 बॉडी, व्हाई आई एम वरीड अबाउट यू, यू आर एनर्जी बॉडी ओनली। अगर देखा हो, मैंने भी नहीं देखा अभी तक, मिलेगा तो सही पूछूंगा भैया क्यों इतना डरा रहे। 4 कहानियां पहले, फिर आएगा मैसेज, फिर आएगा आप क्या कर सकते हो। पहली कहानी, मेरी कहानियों में खास बात ये होगी, स्पोर्ट्स पर्सन होंगे, हैंडीकैप्स होंगे, और आखिरी में आप जैसे मजबूत लोग भी होंगे। यानी ये दिखाने के लिए कि जिसके पास कुछ नहीं वो इतना आगे, ऐसा कैसे। रमेश कौला जी, किसकी कहानी चलेंगे, रमेश कौला, तेलंगाना के रहने वाले, आप ही की तरह खुश इंसान जैसे आप दिख रहे हैं, बड़ा जोश से भरे हुए, फुल ऑफ एनर्जी, एकदम शक्तिशाली टाइप। और बचपन में प्रैंक करते ही हम लोग, अरे कई बार पीछे से आगे चिल्ला दिया जोर से, ऐसे करते ना भाई, वो थोड़े से जरा उनके दोस्त खतरनाक टाइप के थे। वो फर्स्ट फ्लोर पे आराम से बैठे मोबाइल आप ही की तरह कुछ कुछ कर रहे थे, मोबाइल से गेम खेलते आराम से, जो दीवार होती है छत की उस पे ऐसे एक पैर इस तरफ एक बाहर की तरफ और बैठे मोबाइल पे कुछ कुछ खेलते। पीछे से दोस्त आया, उसने दोस्त कहा, ओ वो डर गए, डर के क्या हुआ, वो टॉपल कर गए फर्स्ट फ्लोर से। और टॉपल करने के बाद उन्होंने कहा नीचे गिरेंगे तो पैर टूट जाएंगे, तो उनको कुछ समझ में नहीं आया, वायर थे इलेक्ट्रिसिटी के वो पकड़ लिए, मतलब एक तो गिरना ही था, ऊपर से उन्होंने क्या पकड़ लिया लेते। जब नीचे गिरे हॉस्पिटल पहुंचे तो एक हाथ कोहनी से नीचे गायब, एक पैर घुटने से नीचे गायब, दूसरे पैर का टो गायब। हॉस्पिटल में पहुंच गए, कई दिन हॉस्पिटल में रहने के बाद कई लोगों ने समझाया एक प्रोस्थेटिक लेग, प्रोस्थेटिक हैंड वगैरह लग गया, और लोगों ने समझाया अब तो आप क्या करेंगे, आराम से अब घर बैठिए। लेकिन रमेश गौड़ा जी काफी एनर्जेटिक थे बचपन में, जैसे आप ही। गौड़ा जी ने हॉस्पिटल में बचपन में सोचा कि पैर चला गया, हाथ चला गया, अब ज्यादा चाहिए, अब मेरी डिमांड सिर्फ इंजीनियर डॉक्टर ये सब बनने तक नहीं है, अब ज्यादा चाहिए। उन्होंने उसी दिन प्लान किया, जब हॉस्पिटल से छुट्टी मिली घर वालों से बोला मुझे साइकिल की प्रैक्टिस कराओ। धीरे धीरे उन्होंने साइकिल चलाना सीखी, एक हाथ नहीं है एक पैर नहीं है, साइकिल चलाना सीखी, और साइकिल चलाते चलाते लद्दाख से लेके कन्याकुमारी तक अकेले चला डाली, 48 दिन में ट्रैवल कर डाला। कहते नहीं अभी तो एक हाथ एक पैर गया है, अभी नहीं और चाहिए, और स्विमिंग भी डाली, स्कूबा भी डाली, कहते नहीं अभी मजा नहीं आया, और चले गए साहब रशिया, टॉप 10 माउंट में आती है, माउंट एलब्रस सुना होगा, SST पढ़ते हैं आप, एम आई राइट और नॉट, कंक्वायर कर डाला। बोले नहीं अभी और चाहिए, माउंट एवरेस्ट तो चढ़ गए, अभी तक बेस कैंप तक पहुंच चुके हैं, अगली उनकी प्लानिंग है कि माउंट एवरेस्ट को भी फतेह करना है। रमेश पैर चला गया, हाथ चला गया, टो चला गया एक पैर का, और उसके बाद देखिए कि आगे आगे बढ़ते जा रहे, नॉन स्टॉप है। जानते क्या सबसे बड़ी चीज, डर खत्म हो गया उनके दिमाग से। वो आजकल क्या चलता है, डर के आगे तो डराते क्यों भैया, ऐसे ही जीत लेने दो,
बचपन से पहले डराते जाएंगे, डरो डरो डरो, और फिर लास्ट में एक जोश दिलाने के लिए वो माउंटेन ड्यू पिलाएंगे, बोलेंगे डर की आगे जीत है। अरे क्या भाई डराते क्यों, लेट इट बी फ्री। जिसको देखो डरा रहा है, बोर्ड का पेपर है, अरे है तो उसमें कौन सा तमाशा है। मुझे तो लगता है बोर्ड का पेपर मतलब सबसे बेकार पेपर है। अरे पहले से मॉडल दे देंगे, 10 बार मॉडल टेस्ट हो जाएगा। और खराब जानते क्यों था, डर पहले से, बेटा टेंथ में हो, अरे बोर्ड है तमीज से पढ़ना, ऐसे है कि नहीं। जिसको बौना साहब ने क्या किया, डर खत्म कर लिया। जब डर खत्म कर लिया तो उन्हें किसी भी चीज से डर ही लगना बंद हो गया। अब क्या खोएंगे, पैर गया हाथ गया, दूसरा पैर भी ठीक ढंग से काम नहीं कर रहा, अरे अब खोने के लिए कुछ बचा क्या है। चलेंगे दूसरी स्टोरी पे। पहली स्टोरी में क्या खत्म हुआ, दूसरी स्टोरी में दिखाएंगे ये आपकी एज से मैच करेगी तीनों स्टोरी अगली। फेमस इंसान हसन साहब, गुजरात के रहने वाले, यंगेस्ट आईपीएस ऑफिसर ऑफ इंडिया एट द एज ऑफ 22। आपकी उम्र कितनी है भाई साहब, 16, 6 साल बाद आईपीएस ऑफिसर, बधाई हो। यंगेस्ट आईपीएस ऑफिसर ऑफ इंडिया, आपको ये दिखाना चाह रहे हैं आपके पास पैर है, हाथ है, सब ओके है। अब दूसरी चीज में देखो क्या है आपके पास जो बाकी के पास नहीं है, मतलब भूत से डरते जिसके पास सिर्फ एनर्जी है, और आपके पास क्या है, फिजिकल बॉडी, मेंटल बॉडी, एनर्जी बॉडी। मैं यही दिखाना चाह रहा हूं, हसन साहब के पिताजी और माताजी वर्कर थे, कहां, डायमंड फैक्ट्री सूरत में। ऐसे लोग ही क्यों आसानी से सक्सेस होते, जिनके पास पैर नहीं, हाथ नहीं, अब रोटी नहीं। मजदूर थे, मजदूरी करते थे। हसन साहब को ऐसे ही कोई मोटिवेशन लेक्चर लेने आया, ये मोटिवेशन लेक्चर हो सकता है किसी के जीवन में काम आ जाए, ऐसा भी होगा, बदलाव होता है, 10% लोगों के जीवन में तो मेरा वादा है काम आएगा। हसन साहब के स्कूल में ऐसे ही कोई मोटिवेशन लेक्चर आया लेने, और उसने कुछ आईएएस आईपीएस ऑफिसर के बारे में बताया कि क्या पावर होती है, कैसा दुनिया का अच्छा काम कर सकते हैं, कैसे आप गरीबी मिटा सकते हैं, ऐसा कुछ लेक्चर लिया। तो हसन साहब को स्कूल में ही क्लिक कर गया, अब तो जी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ही बनना है। हसन साहब के दोनों माता पिता दिन भर मेहनत करते, हसन साहब को बस माता पिता ने एक ही छूट दी, जैसे आपके माता पिता ने दी, बेटा एंजॉय इन द मोबाइल, एंजॉय, एक बढ़िया मोबाइल आपको भी दे दिया, बोला आप भी एंजॉय, हम भी एंजॉय, सब घर में मोबाइल पे लगे हो, नोबडी इज टॉकिंग टू यू, नोबडी इज टेलिंग। क्यों, घर में एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए जहां पेरेंट्स और आप, आज मैं पेरेंट्स से नहीं आपसे बात करता हूं ज्यादा, पहले मैं पेरेंट्स और स्टूडेंट को बुला के बात करता हूं, पेरेंट्स को रहने दो भैया, आप बड़े हैं, आप स्मार्ट हैं, पेरेंट्स से व्हाई नॉट टॉक टू यू डायरेक्टली, व्हाई वी आर नॉट मेकिंग डूइंग अ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस एट होम कि भैया मोबाइल कैसे यूज होगा। हम अपने दिमाग को थोड़ी भी देर तक फ्री नहीं छोड़ रहे, आप इसे 1 घंटे में देखना, आपका माइंड एकदम फ्री हो जाएगा, आप खुद अच्छा फील करोगे अभी इसी लेक्चर के अंदर। हसन साहब के पास खाने के लिए रोटी नहीं है, दिन रात का खाना सोचना पड़ता है उनके पेरेंट्स को अरेंज करने के लिए, और ऐसे ही किसी ने स्कूल में लेक्चर लिया, हसन साहब को जागृति हो गई और बोले जी आईपीएस ऑफिसर बनना है। मेहनत करना शुरू की और पढ़ते पढ़ते पहले पहुंच गए एनआईटी सूरत, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी सूरत, वहां से उन्होंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की। उनके पिताजी की जॉब छूट गई, माताजी भी मुश्किल में आ गई, लेकिन फिर माताजी पिताजी ने कहा बेटा चिंता नहीं करो, हम कुछ भी करेंगे, आप आगे चलो। उनको कॉलेज में बहुत बढ़िया जॉब मिल रहा था, उन्होंने कहा नहीं जॉब नहीं करना है। सोचिए उन्होंने अपने पेरेंट्स से डिस्कस किया, जॉब कर लें या आईएएस आईपीएस ऑफिसर बनना है वो ट्राई कर लें। माता पिता ने बोले बेटा चिंता नहीं करो आगे जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं जॉब की। एनआईटी सूरत
सूरत से पढ़ने के बाद एक अच्छा जॉब उन्होंने छोड़ा और जॉब छोड़ के उन्होंने जम के दोबारा परिश्रम शुरू कर दिया। किसके लिए? सिविल सर्विसेज एग्जाम, यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम जिसको बोलते हैं, जहां से आईएएस आईपीएस काफी एग्जाम की इंफॉर्मेशन आएंगी बीच बीच में। आपको लगेगा कहानी चल रही लेकिन बीच बीच में कुछ जरूरी बातें आ रही। अच्छा, कब से तैयारी शुरू कर सकते हैं सिविल सर्विस एग्जाम की? अभी से। अगर कोई सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहा हो तो उससे पूछना, वो बताएगा पहले 9, 10, 11, 12 की एसएसटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस ये सब बुक्स पढ़िए, फिर न्यूज़पेपर पढ़ने की डेली आदत डालिए। न्यूज़पेपर इज अ ग्रेट सोर्स फॉर सिविल सर्विसेज एग्जाम। तो उन्होंने सूरत से मिली हुई जॉब को, कॉलेज से प्लेसमेंट होता है, वो छोड़ा और दिल्ली पहुंच गए तैयारी शुरू। जैसे ही एग्जाम का वक्त आया उनका एक्सीडेंट हो गया। जैसे ही एग्जाम का वक्त आया, ऐसे लोगों के साथ होता भी बड़ा सही है और बड़ा सही मौके पे होता है क्योंकि लोग बहुत जबरदस्त टाइप के। एक्सीडेंट हो गया, मल्टीपल इंजरीज, प्रॉब्लम हो गई, लगा कि हम इस एग्जाम को नहीं दे पाएंगे। लेकिन हसन साहब तो हसन साहब है ना भाई, वो कहां मानने वाले थे। उन्होंने एग्जाम दिया, रिटेन क्वालिफाई किया और फिर उसके बाद हॉस्पिटल गए। एक्सीडेंट होने के बाद कहा जो पट्टी वट्टी है वो थोड़ी बहुत कर लो, बाकी एग्जाम देने के बाद कर लेना। एग्जाम देने के बाद देखा कुछ फ्रैक्चर्स वगैरह थे, उनका वो ट्रीटमेंट हुआ। इंटरव्यू आने तक, जब उनका सिलेक्शन हुआ तब तक वो काफी बीमारी से परेशान रहे, लेकिन उन्होंने इंटरव्यू दिया, पहली बार में क्वालिफाई एट द एज ऑफ 22 आईपीएस ऑफिसर। उसको देखेंगे तो एक आध बच्चा बैठा उसकी तरह दिखेगा। आजकल आप थोड़े बड़े हो गए ना, जल्दी जल्दी क्यों, 2 साल घर में खाया नहीं, उससे प्रॉब्लम नहीं है, 2 साल घर में आपने मोबाइल खाया। आप मेरी पूरी बात तो सुने ही नहीं, पहली हंस दिए। मोबाइल खाया, मोबाइल ने क्या किया, टाइमिंग, कुछ भी गलत नहीं होता बेटा। क्या मोबाइल यूज करना गलत है तो मैं क्यों कर रहा हूं? क्या मोबाइल पे वीडियो देखना गलत है? बिल्कुल नहीं। क्या गेम खेलना गलत है? बिल्कुल नहीं। टीवी देखना गलत है? नहीं। सब कुछ टाइमिंग होती है, किस टाइम पे क्या करना है, वो टाइम मैनेजमेंट होता है, किस समय क्या चीज हमें करनी है, वो हमें लाइफ में खुश बनाती है। अगर आप सबका डिप्रेशन टेस्ट कर लिया जाए, अमेरिकन सोसाइटी जो करने जा रही है, यू वुड बी सरप्राइज टू नो, इसमें बैठे हुए जिनको सो कॉल्ड एनटीएससी स्कॉलर वाली बात कर रहे हैं, 50% लोग डिप्रेशन में निकलेंगे। 50% इस रूम के अंदर बैठे हुए, सोचो बाकी बैचेस का क्या। क्यों? क्योंकि आपका माइंड फ्री नहीं हो रहा है। कोई ऐसा टाइम डे में नहीं होता है जिस समय आप डे ड्रीमिंग करें, जिस समय जैसे हम लोग करते थे। जानते हैं हम लोग क्या करते थे? एक गए घर के सबसे ऊपर वाले जीने में जहां खत्म होता है स्टेयर्स, वहां जाके बैठ गए। बढ़िया ऐसी गर्मी में हवा आ रही है टूटी हुई खिड़की से, और आराम से बैठे बैठे हवा ले रहे हैं और बीच बीच में सोच रहे हैं आई एम प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, एक एक को बताएंगे जो करप्शन कर रहे हैं, सबको ठीक कर देंगे। और उस समय कौन बहुत फेमस था? सचिन तेंदुलकर। अब तो आपने विराट कोहली सुनते होंगे, एम आई राइट और नॉट, पीवी सिंधु सुनते होंगे बैडमिंटन में, उसमें सचिन तेंदुलकर वाज फेमस। सो ऑल द टाइम थिंकिंग आने दो वसीम अकरम, उसमें वसीम अकरम बॉलर था, 6 पे 6 मारे। सो व्हाट वी वर डूइंग, वी वर सिटिंग एंड मेकिंग इट फ्री। और जब इसको पूरी तरह फ्री कर देते तो थोड़ी देर पहले पिताजी ने जो डांट लगाई थी वो गायब, स्कूल में टीचर ने जो बेइज्जती की थी वो गायब। इसीलिए ना तो मेरे अंदर टीचर को लेके कोई नेगेटिविटी होती थी, कभी नेगेटिविटी नहीं, ना ही पेरेंट्स को लेके। अगर सच में इस बैच में टेस्ट कर दिया जाए, बहुत सीक्रेट वाला टेस्ट, बोले बताऊंगा नहीं किसी को, अगर इंडिविजुअली लोगों को बुला के एक सीक्रेट टेस्ट कर दिया जाए तो कई लोग टिक करेंगे, इस टीचर से बहुत गुस्सा है, अपने मम्मी पापा में दो में से किसी एक से बहुत गुस्सा है, अपने भाई से बहुत परेशान है। सीरियसली ऐसा सत्य है। और आप जानते हैं क्यों इस एक घंटे में खुश होने वाले हैं, जो इसके अंदर गर्मी लग रही है ना थोड़ी, अगर आप मुझे सुनते रहे तो गर्मी लगना बंद हो जाएगी। एंड दिस एक्सपेरिमेंट आई हैव डन मेनी टाइम्स। आप एक बार फ्री तो करो इस माइंड को, सोचने ही नहीं दो ये सर आए इनको सुनना है, बाकी काम बंद, चौबीस डांटना पड़ेगा इस दिमाग को, आप देखो मजे आएंगे। आप इस माइंड की पावर समझो। डॉक्टर के पास आप जाओ और ये सोचते हो जाओ कि हम तो मरने वाले,
नहीं हम तो गए, सच में डॉक्टर ने बचा पाए। और आप बहुत ज्यादा बीमार हो, कैंसर से परेशान हो युवराज सिंह, नाम सुना या नहीं, और ये सोच के जाओ हम तो ठीक होके ही निकलेंगे, ठीक होके आएंगे आप। माइंड की पावर इतनी ज्यादा है। आप बायो तो भी पढ़ रहे हैं, am I right or not? और बायो में अगर आप कभी कभी थोड़ी देर के लिए आप नहीं सोच पाते ना, इतना मोबाइल में खा लिया, कभी कभी आंख बंद करके देखो तो आप पाएंगे कोई बहुत बड़ा इंजीनियर बैठा है जिसने अंदर का सिस्टम बनाया है। खाना डालते हैं तो नाक में नहीं जा रहा है, खाना कहां से कहां ट्रांसफर, और फिर खाने के कितने सारे मैग्नीशियम निकालेगा खाने से, अभी सोडियम निकालेगा, पोटेशियम निकालेगा, दिमाग को मैग्नीशियम पोटेशियम की जरूरत है, वो उधर सप्लाई हो रहा है। सोडियम बॉडी से बाहर करना है तो किडनी हेल्प कर रही है, तो सारा जब आप अंदर की इंजीनियर इंजीनियरिंग के बारे में सोचेंगे तो आप अमेज्ड हो जाएंगे कितनी कितनी खतरनाक इंजीनियर है। हम तो बहुत छोटे इंजीनियर है, आई एम बीटेक इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग, बट वो छोटे इंजीनियर बिल्कुल 0.000000 और लगाते जाते मन करे, इतने छोटे इंजीनियर। लेकिन वो अमीज फीलिंग आई नहीं रही, हम किस लिए पढ़ रहे हैं, नंबर चाहिए। सारे लोग आजकल फ्री में मिलते भी है, सारे 90% प्लस ले आते, और जब उनका टेस्ट किया जाता है, आपको जान के बताएंगे अगली दो स्टोरी पे आने से पहले, पूरे देश में 9 लाख इंजीनियर निकल रहे हैं, कितने 9 लाख निकल रहे हैं, मैंने कहा पढ़ नहीं रहे, मशीन लगी अपने देश में, निकल रहे कितने 9। जब मैं पहली बार भिलाई आया, मैं दिल्ली से भिलाई आता था 2009 में, तो पता चला यहाँ 25,000 सीट थे इंजीनियरिंग में, कितनी बच्चे जानते कितने अपियर हो रहे हैं, 24,000। अरे तो भाई टेस्ट क्यों ले रहे, ऐसी सबको एक सीट दे दो। एंड आप जानते हैं आज की डेट में कितनी सीट थे इंजीनियरिंग की, ओनली 10,000, 15,000 खत्म, कॉलेजेस बंद करने पड़ रहे हैं। और आज उस 10,000 में मुश्किल से 5,000 फिल होती, पूरे छत्तीसगढ़ की बात कर, जिनके पास नॉलेज नहीं है, सिर्फ क्या है बीटेक, बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी, क्या बोलते हैं, मैं उसको ऐसे बोलता हूं मजाक में, बीटेक, बस ने लिया बीटेक, कोई नॉलेज नहीं, कोई जानकारी नहीं। और ऐसा ही हर हर लेवल पे हो रहा है। एक 9th में पढ़ने वाला स्टूडेंट, जब मैं आपके छत्तीसगढ़ में आता था, जब मैं लोगों से इंटरेक्ट करता था, तो ये पाता था कितना जबरदस्त नॉलेज है उसके पास, प्लेंटी ऑफ नॉलेज, लेकिन उसको खा गया, कौन खा गया, पहले स्टूडेंट से, बेटा इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना कल, ठीक है सर बताएंगे, घर गया जुटा हुआ है, पूरी ताकत लगाई, रात में सोते सोते भी सोच रहा है, सुबह उठते उठते सोच रहा है, अभी क्या करता है, फटाफट से लैपटॉप ओपन किया, गूगल में डाला, सॉल्यूशन छापा, अगले दिन क्लास में, सर ये देखिए मेरा सॉल्यूशन कितना अच्छा, सर ने भी कहा वाह वाह शाबाश बेटा, क्योंकि एक ही लाया छाप के गूगल से कम से कम। दैट इज व्हाट विच इज हैपनिंग। आप इसको फ्री नहीं छोड़ रहे, इसको पूरी ताकत नहीं, आपको ये पता ही नहीं कि 9th-10th में रहते रहते, एक कल मूवी देख रहा था 10th, नाम सुना होगा आपने, अभिषेक बच्चन, बचपन बोलता हूँ मैं उसको, अभिषेक बच्चन की मूवी आई थी, कौन सी 10th, बहुत अच्छी उसने एक्टिंग की उसमें, आप भी देखना थोड़ी मजाक टाइप की, 10th देख रहा था, डायलॉग था और वो डायलॉग आपके लिए, यानी 10th ऐसा क्लास है जहां आप डिसाइड कर सकते हो कि आगे जीवन में क्या करना है। आपके क्लास में 10th हिंदी में बोलते हैं 10th, ये जीवन का सत्य है, 9th and 10th आर फाउंडेशन ईयर ऑफ लाइफ, ही यू कैन थिंक ऑफ इट व्हाट यू कैन डू, व्हाट इज योर एरिया ऑफ इंटरेस्ट, वेयर यू कैन परफॉर्म बेटर, परफॉर्म बेटर से मतलब कुछ क्लियर करो, क्या मजा आया साहित्य, क्या मजा आया कॉलेज करके, अरे मुझे तो फुटबॉल बहुत अच्छा लगता है, वाह क्या एंजॉयमेंट है, मुझे बैडमिंटन अच्छा लगता है, क्या एंजॉयमेंट है। रानी रामपाल नाम सुना होगा, सुना है ना, कितने लोगों ने सुना, देखिए ये हमारा देश, यही है देश,
जीवन को चाहिए डॉक्टर फोटोग्राफर साधन हो आपके अनुभव आप रानी रामपाल का नाम नहीं सुना 2020 ओलंपिक इंडिया वाज फर्स्ट इन वीमेन्स हॉकी सेमीफाइनल में पहली बार पहुंचने वाली इंडिया की वीमेन्स टीम है हॉकी की इसकी कैप्टन है आप देखते भाई नहीं क्यों आपके पास साइंस है कि ऐसी स्टोरी पढ़ेगा सर आएंगे ये वाले जो पढ़ पढ़ के आएंगे तो सुनाएंगे हम आप सुनेंगे जो ज्ञान प्रभु ने दिए है देखते सुनो देखते हाँ यही चल रहा किसी को नहीं पता कि वी हैव व्हाई वी आर हैविंग टू इयर्स व्हाई ओनली वन माउथ मैं बताता हूँ बच्चों को गांधी जी के तीन मंदिर थे मेरा ही बाबा मेरी भी तीन मत है आपकी गोली रखो सुन रहे हो देख रहे हो क्लास की बात कर रहा हो कान खुले रखो बोलो थोड़ा इसलिए एक मुंह दिया ध्यान से देखो ध्यान से सुनो और जब बोलो तो जो लोग सुन रहे हैं वो खुश हो जाए आनंदित हो जाए मजा आ जाए इधर बहुत बोलते हैं इधर इधर जो दिया ना इसका यूज ही देखो दसवीं कौन सी मूवी देखी थी दसवीं जिसके याद आ गई मुझे उसका एक और डायलॉग 90% सब लोग बहुत डिफरेंस है कि आप अपनी रैंक अपनी क्लास बढ़ाते चले जाओ और ज्ञान का अभाव है नॉलेज नहीं आप 8 लाख इंजीनियर कितने बताए थे मैंने 8 लाख इंजीनियर निकल रहे हैं आपको जान के सरप्राइज होगा 4 लाख सड़क से घूम रहे हैं Why? Because they don't have knowledge. They have degree, but they don't have knowledge. किसी भी सॉफ्टवेयर से पूछो उसको कहना है हमें बहुत सारे लोगों की जरूरत है बट ऐसे बहुत सारे लोग मिल रानी रामपाल यंगेस्ट प्लेयर ऑफ इंडिया यंगेस्ट वीमेन प्लेयर यंगेस्ट नाम में अभी यंगेस्ट टाइप के सब कुछ है राइट समा क्यों यंगेस्ट हॉकी प्लेयर बन गई क्यों क्योंकि उसके घर में पिताजी वो बोलते ना टांगा चलाने वाले माता जी वो जो घरेलू काम करने वाली महिलाएं जो आपके घर में भी तो आती होंगी मेरा ही जमा यंगेस्ट हॉकी प्लेयर ऑफ इंडिया क्यों बन पाई क्योंकि उसके पास सुविधाएं नहीं थी रमेश गौड़ा जी के पास दो पैर एक पैर एक हाथ और एक पैर में प्रॉब्लम और उसके बीच में हसन साहब के पास माता पिता के पास सुविधाएं नहीं देने के लिए और रानी रामपाल कैप्टन ऑफ इंडियन वुमेन हॉकी टीम सरप्राइजिंग ही बड़ी बेटी है बड़ा रानी रामपाल को दुख होगा अगर मेरी ये कहीं वीडियो सुन लिया जाए यंगेस्ट हॉकी प्लेयर एज पे बन जाना सोचो जरा आपके पास क्या नहीं है You're having everything. Best study material, best mobile, best laptop, badhiya khana, zarur ek glass doodh bhi pite hoge. But aap nahi soch pa rahe ho. Nine sentences are the foundation of your life. Kyun yahan aap check kar sakte hain ki aap kya kar sakte ho. Aap kya kya kar rahe hain? Aap बायोलॉजी पढ़ रहे हो आप फिजिक्स पढ़ रहे हो केमिस्ट्री पढ़ रहे हो मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो एसएससी में सब कुछ पढ़ रहे हो हिस्ट्री भी है मैं राइट बात पॉलिटिकल साइंस की है ज्योग्राफी भी है सब कुछ पढ़ रहे हो अगर आपको इंटरेस्ट आ गया कि बेटा हमें एसएससी पढ़ने में बहुत मजा आ रहा है मेरी एडवाइस डेली दे दो 30 मिनट न्यूज पेपर 30 मिनट डेली आपके न्यूज पेपर को आप क्या कर सकते हैं आप जब भी पहुंचेंगे 11-12 ग्रेजुएशन में तो आप मुझे याद करेंगे क्या आइडिया देती बैठे क्यों आपको आईएएस ऑफिसर बनना है न्यूज पेपर काम आएगा आपको बैंक का एग्जाम पर भी क्लियर करना है न्यूज पेपर काम आएगा आपको एसएससी के जो भी एग्जाम होते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के उसके लिए न्यूज पेपर याद आएगा
आप क्वांटिक क्या कर सकते हो अगर आपको फिजिक्स में इंटरेस्ट आना शुरू हो गया है, आप एक नेशनल जूनियर साइंस ओलंपियाड होता है, सुना भी है? पूरी आवाजें नहीं आई, सब एनसीएससी स्कॉलर्स है। आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट आने लगा, आईओ क्यूएम कर सकते हो। आईओ क्यूएम कितने लोगों ने सुना? लो, दो लोग आए, ऑल आर एनसीएससी स्कॉलर। मैं भागवत चढ़ा रहा हूँ, आपको खराब लग रहा है कि लग जाए, इसलिए आया हूँ। मुझे भेजा इसीलिए गया है, मुझे आपसे मिलने के लिए इसीलिए रखा गया है कि कहीं ना कहीं एक जागृति पैदा कर सकूं, एक बात बता सकूं कि भाई ये जो एज है ये वापस नहीं होगी। किसकी एज? आपकी है, मेरी, दोनों की। एक और सरप्राइजिंग बात, दोनों की ये जो उम्र है ये वापस नहीं आएगा। यही लाइफ है, यही एंजॉयमेंट है। अगर हम इस हॉल के अंदर फेंक दिए गए हमें सोचना चाहिए बस एक लाइफ है, आप बाकी बाद में देखेंगे। वी हैव टू एंजॉय दिस। दिखाते हैं आपको क्या करने आया हूं मैं इस कहानी में। इनर इंजीनियरिंग करने आया हूं मैं, ये दिखाने आया हूं। लास्ट में फॉर्मूला खुद बताऊंगा फिर जाकर इस्तेमाल करेगा कुछ दिन, अगर मजा ना आए तो। और अगर आपने ईमानदारी से 7-8 दिन वो फॉर्मूला इस्तेमाल कर लिया तो मेरा वादा है कि एनसीएससी की तैयारी के लिए आपको टीचर की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैथ ओलंपियाड करने के लिए आपको किसी मैथ के टीचर की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके स्कूल के पढ़ने वाले कई विद्यार्थियों के नाम ले सकता हूँ जो एक दिन में 15 घंटे भी पढ़ते पढ़ते छह पढ़ते हैं। अभी आप 2 साल ऑनलाइन हो गए तो शायद आपको कई स्कूल के बच्चे पता नहीं होंगे जो पहले जबरदस्त परफॉर्म कर रहे थे। तो अभी रिसेंटली पता होंगे भोपाल का नाम सुना होगा शायद, बाहर लगा है आईटी मुंबई। दक्षेश का नाम सुना हो, सुने नहीं? अब तो स्कूल भी लोग बेचारी लादी रामपाल कहाँ से सुनोगे, ऑनलाइन में आपका दिमाग खा लिया। एक फायदा होता था आपके स्कूल का, आशीष तुषार उज्ज्वल बड़ा फेमस। ये देखो चलो कंप्यूटर मुझे तो सुने, मैं तो डर जाता। 15 घंटे उनके लिए मामूली बात थी, और कभी भी मिलिए स्माइल करते कोई टेंशन नहीं। मोबाइल खा गया, मैं आपसे बता रहा हूं अगर आपको बचना है। एक सबसे पहला फॉर्मूला देते जा रहा हूं, ऐसे 2-3 छोटे छोटे फॉर्मूला आ जाएंगे जिसको जो भी चाहिए लाइफ में आसानी से मिलेगा, मेरा वादा। मोबाइल 0 करके देखो, 7 डेज मोबाइल को यूज नहीं करना, फिर अगले 7 डेज 30 मिनट यूज करना है, फिर उसके अगले डेज 7 डेज 1 आवर, और अब से 1 आवर से ज्यादा यूज नहीं करना है। एक चार्ट बना लो, लिखो मोबाइल, आपसे मेरा वादा है तब आपको पता चलेगा कि आपके दिमाग की पावर क्या है। जरा दिखाता हूँ दिमाग की पावर क्या है। और अगर इंसान का इंटरनल टीचर जाग जाए तो जो एक्सटर्नल टीचर है उसका जॉब कम हो जाएगा, और फिर वो इंसान ज्यादा बड़े चमत्कार करने लगेगा। पाइथागोरस का नाम सुना होगा, अभी इंजीनियरिंग कर भाई, पाइथागोरस का नाम सुना है? पाइथागोरस आपने थ्योरम बनाई, थ्योरम बनाने के बाद उन्होंने कहा लाश पकड़ के किसी को समझाए और कोई मिल ही नहीं रहा है। तो पाइथागोरस साहब ने कहा क्या करें, हमें तो अपनी बात किसी को सिखानी है, ज्ञान बांटने से डरता है। तो पाइथागोरस साहब ने जब सही नहीं मिला तो एक वो ग्राम मीटर होता ना डुबकी बनाने वाला, उसने कहा जाए बाहर अनाउंस करे जो भी पाइथागोरस को 1 घंटे चलेगा उसको 1 टका, यानी जो भी वहां की करेंसी होगी 1 रुपी या 1 टका जो भी मिले वो मिलेगा। उसने बाहर जाके डुबकी बजाना शुरू की, ड्रम बीटर बजाया, काफी देर तक बजाते रहे, कोई आए नहीं कि वो सुना रहा है भाई जो भी फायदा दे रहा है उसको सुनेगा, 1 घंटे उसको 1 टका मिलेगा। शाम हो गई, उसके बजाते बजाते वहां आज के इंसान कहीं कॉर्नर में बैठे रहे, सुनना है 1 टका मिलेगा। अरे ये तो आपकी बड़ी चीज है, दुकान दी ना दे रहा
कितना फायदा है उसको सुनेगा, एक घंटे से एक जगह मिलेगा, वो तैयार हो जाएगी तो वहां चलेगी पाइथागोरस के पास पहुंचा, आराम से पाइथागोरस अपना समझा रहे हैं और वो सुन रहा। 55 मिनट हो गया, अरे भैया कितना टाइम बचा है, बोला बस 5 मिनट और, अच्छा ये तो खत्म, पाइथागोरस ने कुछ ना आया वो चला, एक सप्ताह फ्री में मिल रहा है, अगले दिन फिर चला, बोला एक सप्ताह मिल रहा है चलो फिर चलो, अगले दिन फिर आके बैठ गया पाइथागोरस ने फिर समझाना शुरू किया, फिर एक घंटा हुआ एक सप्ताह हुआ वो चला गया, फ्री में मिल रहा है मजा आ रहा है, लगातार आता गया। जब वो आया से कुछ कुछ बताना शुरू किया, उसने एकदम बोला अरे एक मिनट रुको यहाँ से रिपीट कर, दोबारा उसको गड़ी हाथों समझाया, एक टका लिया जाने वाला था बेटा बेटा इधर आओ, एक बच्चा बैठा ना ये लो 10 क्वेश्चन है अगले टाइम तक साल का चला, उसको तो स्वाद लग गया था घर समझ आने लगा था, पर्चा खेला पहला पैसे भाया सेल नहीं हुआ, दूसरे भाया सेल नहीं आया, रात भर नहीं सोया, स्वाद बढ़िया सीरम है पर ये क्वेश्चन मुझसे सॉल्व नहीं हो रहा है, रात भर इसको नींद नहीं आई, टाइम अगर उसके पास पहुंचा, बोला हाँ ये क्वेश्चन एक भी सॉल्व नहीं हो रहा है, ये 10 आपने दिए, बोला ये क्या जानना चाहोगे, बोला हाँ 10 टका लगे, उसने बड़ा से 10 टका यानी 10 रुपीज निकाला और टेबल पर रखा, बोला इसको सॉल्व कर, मुझे सिखाओ, पाइथागोरस ने उसको 10 क्वेश्चन सिखाए और वो 10 क्वेश्चन पर छोड़िए, धीरे धीरे वो पाइथागोरस का ऐसा डिसाइपल बना, इतना बड़ा शिष्य बना जिसने पाइथागोरस से ज्यादा थ्योरम निकाला। इट इज कॉल्ड टीचिंग, ये कहलाता है गुरु और यही कहलाता है स्टूडेंट, इनर इंजीनियरिंग की आवश्यकता है। उसके दिमाग में क्लिक किया, जैसे ही उसको अपने माइंड का पावर पता चला, अब उसने मल्टीप्लाई करना शुरू कर दिया, जो पाइथागोरस उसने ज्यादा मल्टीप्लाई करना शुरू कर दिया और थिंकिंग प्रोसेस में गया, जैसे जैसे थिंकिंग प्रोसेस में गया उसका इंटरनल फ्यूचर रिवाइव किया। Lying inside you role that you are the king of this world. Not angry with me, queen भी हो सकते हैं। ये तो कोई बोले king ही बोलते रहेंगे आप। No, I am not die. और फिर उसने तो क्या करना शुरू कर दिया? There is an internal teacher inside you. अगर वो जागता है, भाई इंटरनली वो बिल्कुल बेकार। नहीं कोई गुस्सा मत हो जाना मेरा वीडियो देख। एकदम आसान है, एकदम सिंपल है। वरना ये तो आप 2-3 महीने में सिलेबस खत्म कर सकते, ओनली 2-3 मंथ, फिर जाते हैं खाली है, चलो मैथ्स को एक्सप्लोर करते हैं, चलो आइए क्यूएन की तैयारी करते हैं, नहीं जी मैथ्स में लगा नहीं आया मुझे, फिजिक्स और केमिस्ट्री बायोलॉजी में ज्यादा मजा आ रहा है, चलो नेशनल जूनियर साइंस वालों को आज से ट्राई करके देखते हैं, कोई कह रहा है ये पता करने के कि मैं इस समय अपने माइंड को पता कर पाऊं कहां है मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट, कहां मैं बेटर परफॉर्म कर सकती हूँ, कर सकता हूँ, किस सब्जेक्ट में मेरा ज्यादा मन लग सकता है, क्यों नहीं, और अगर ऐसा नहीं करने का मन है, लेट्स प्ले फुटबॉल, लेट्स प्ले बैडमिंटन, बोले नहीं सर हमारे लिए प्लीज कोई प्रॉब्लम, यू डोंट हैव टारगेट इट्स नॉट अ बिग इशू, यू डोंट हैव एम इट्स नॉट अ बिग इशू, एटलीस्ट डू जो भी कर रहे हो 100% उसमें देके देखो, 100% देने से हम अपने को सही सही पता कर पाएंगे, बड़ा खराब लगता है मुझे, अभी मैं कोई भी बच्चा मुझसे मिलने आ रहा है, मेरे पास कई लोग काउंसलिंग के लिए आते हैं, समझाने ही शुरू करता हूँ रोना शुरू कर देता, इतनी गंदी बात लगती, अब से 7-8 साल पहले डांट देता तब भी रोना नहीं आता,
से मानता था तब भी नहीं, पिटाई से नहीं करता, उसकी जरूरत ही नहीं पड़ी मुझे। एक बच्चे को 2005 में एक चापान तमाचा मारा, आजकल ऑस्ट्रेलिया में है, बहुत बड़ी कंपनी में है, अच्छे पैकेट में इसी तमाचे। और उससे पहले भी 96 से लेकर 2005 तक किसी को कभी चापान पनिशमेंट नहीं, और 2005 से आज तक क्रिमिनल पनिशमेंट की जरूरत ही नहीं। मेरी बातें भी खत्म मांगे, जिसको आज खराब लग जाएगी घर जाके बताएगा कि जो आए थे मोटिवेशनल गुरु है बताएंगे तो हम क्या है। बातें इतनी खतरनाक, इंटरनल टीचर दो चीज काम करेंगे, एक कॉन्सेंट्रेशन और एक कॉन्फिडेंस। कॉन्सेंट्रेशन एंड कॉन्फिडेंस इस पे आए। कल एक और कहानी जो ये बताने के लिए कि आप सीएस के नहीं है, आप कितने साल के बेटा? 16। बार बार याद पूछता रहूंगा आपसे, आप आगे बैठे जिसमें आपका नंबर आए। अब पीछे वाला बहुत थका हुआ है, रात में बहुत मोबाइल पे काम किया होगा, क्या बहुत बेचारा फोकस नहीं हो पा रहा है। ये एक्चुअली क्या है कि कुछ जो आगे हैं, आगे दो टाइप के लोग बैठे, एक तो आगे हैं, एक दो वाले हैं, ठीक है, और एक आगे बैठे हैं सुनने के लिए बैठे, सुनना है। मैंने किसी को डिफरेंशिएट नहीं किया, इट इज यू एक्चुअली डिफरेंशिएटिंग इन योर माइंड। आई एम नॉट डिफरेंट, मैंने पीछे से मतलब ये थोड़ी था आखिरी वाला पीछे, तो ये भी इसके पीछे, इट इज यू डिफरेंशिएटिंग योर सेल्फ, इट इज एवरीथिंग इज यू, आई एम टेलिंग यू ऑनेस्टली। लता भगवान खरे स्टोरी सुनिएगा तो आपको पता चलेगा कि आप अपने भाग्य के खुद निर्माता हैं। योर पेरेंट्स आर नॉट रिस्पॉन्सिबल, योर टीचर्स आर नॉट रिस्पॉन्सिबल, इट इज ओनली यू। आई एम हियर टू टेल यू दैट यू आर हैविंग 86 बिलियन न्यूरॉन्स, कृपया यूज कर लो। लता भगवान करे, इसको बड़ा गुस्सा आ रही है, कह रही इतने ज्यादा न्यूरॉन है आपने पहले क्यों नहीं बताया, बहुत टेंशन में, अब घर जाके दो चार आदि खर्च कर देगी, दिखा देगी दुनिया को। लता भगवान खरे, बिल्कुल बेटा, आप छोटी सी आवाज निकालोगे जोर से कानों में आती, जानते हैं उसका रीजन क्या है? 100% आपके साथ, 100%, कोई परवाह नहीं कि 10% लोग मुझे ध्यान से नहीं सुन रहे, कोई परवाह नहीं। अगर 10% लोगों ने भी मुझे ध्यान से सुना, मैं यहाँ किस लिए हूं, जानते हैं किस लिए हूं बताओ? नहीं, अपने को जगाने के लिए। अब उस राउंड में आप भी जाग जाए तो आपका भला, मेरा तो होना ही, मैं खुश होकर जाऊंगा, आई एम गोइंग टू बी हैप्पी विद दिस लेक्चर। और एटलीस्ट 10% लोगों को अगर मैं ये बता के चला गया, एक्सप्लोर, मैंने नहीं कहा आपसे इंजीनियर बनो, डॉक्टर बनो, एनटीएससी क्वालिफाई करो, आईओक्यूएम के लिए, एटलीस्ट एक्सप्लोर योर माइंड। लता भगवान खरे की स्टोरी पे आऊं, उससे पहले एक फॉर्मूला और दे देता हूं, डेली करके देखना, आपको पता चलना शुरू हो जाएगा कि आप क्या करना चाह रहे हो, क्या बढ़िया कर सकते हो, क्या एरिया ऑफ इंटरेस्ट। सुबह स्कूल जल्दी आना होता है, मैं राइट कितने बजे उठते? 5। मेरा एक छोटा सा काम करना, 5 बजे उठना, घर के सामने का जो पार्क को एक टाइमर लगाना वॉच में, 10 मिनट की फास्ट रनिंग, यानी पूरी ताकत से दौड़ना 10 मिनट की फास्ट रनिंग, और उसके बाद पार्क में जाके बैठ, सांस तेज चलने लगती है ना दौड़ते हैं, जब बिल्कुल रुको, पार्क में कोई खाली जगह हो, कोई बेंच वगैरह लगी होती है, वहां जाके बैठ जाना, आंख बंद करके, कुछ नहीं करना है, आंख बंद करके बैठे रहना जब तक वो जो सांस है, जो ब्रीदिंग है, वो स्लो ना हो जाए, फिर घर आ जाना, सिर्फ आंख बंद करके बैठना है, नो नथिंग। क्या मैं मेडिटेशन? यस, मेडिटेशन कौन करता है? सचिन तेंदुलकर। क्यों आप कब करता है जब हर बॉल पे सिक्स लगा रहा होता है? विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी, पीवी सिंधु 15 घंटे तक खेलती है। आप कहेंगे 15 घंटे कोई खेल सकता है? मजाक करते हैं आप, झूठ बात, अरे सच्चाई है। खाना खाते समय सोच रही है कि आज वो वाले मैच में क्या करना था, क्या कर गए। मैच देख रही है, कैरोलिना का मैच देख रही है जिसने कई बार फाइनल में हराया है, चिंतन कर रही है, वो भी खेलने में आएगा ना, काउंटिंग। आप किस लिए पढ़ते हैं? पेपर आ गए तो जम के पढ़ते। क्या बेकार आइडिया है, किसने दे दिया ये आइडिया? अगर मुझसे पूछो कल पेपर है तो आज क्यों पढ़ेंगे? आज बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, एंजॉय, आज का टाइम खुद खुश होने का है, रात में जल्दी सोने का है, जिससे मेरा माइंड सुबह फ्रेश हो। कुछ तो ऐसे महान लोग हैं जो बस में पढ़ते, कुछ उनसे भी महान है जो एग्जाम,
जब तक तीसरे कांच लगाए, अरे अंदर आओ भैया, टाइम हो गया मेरे भाई, राइट और नॉट? मैं कितने मिनट और ले सकता हूँ? 10 to 15, ओके, उसी हिसाब से मैं चलता हूँ भाई। यहाँ मेरी सरकार नहीं है, आपके स्कूल की सरकार है, तो मुझे फॉलो करना पड़ेगा। दोबारा फिर मिलेंगे, आपकी प्रिंसिपल मैम आपसे मिलने आएंगी और पूछेंगी कि ठीक लगाओ तो उनको दोबारा बुला लें। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं यही काम करता रहता हूँ। और सबसे ज्यादा उन स्कूल्स में जाता हूँ जहाँ आपके जैसे रिसोर्सेज नहीं है उनके पास, उसमें बहुत जाता हूँ। जो गवर्नमेंट वाले स्कूल्स हैं उसमें कोशिश होती है ज्यादा उनसे मिलो, वो बड़ा एंथुजियास्टिक होते क्योंकि उनके पास है ही नहीं, यहाँ तो सब कुछ है, क्या कमी है आपके पास, लेकिन आप भूत से डर रहे। चलो लता भगवान करे, में चलते नहीं तो फिर गुस्सा हो जाएगी। लता भगवान करेगी, हस्बैंड वाइफ 60 ईयर से, आपकी कितनी, हाँ याद दिलाते रहे, 60 ईयर से दोनों घर में बैठे हुए अपना जीवन गुजार रहे थे, मजदूरी करते थे, वर्कर्स जो मजदूरी करते ना वो। और आपको एक और खास बताऊं, मैं बड़ा सीखता हूँ ये जो मजदूरी करते हैं उन लोगों से बड़ा सीखता हूँ। एक दिन मेरे ऑफिस में एक वर्कर काम कर रहा था, जैसे ही 2 बजे उसने काम बंद कर दिया, मैंने उसको बुलाया, इधर आओ, अरे थोड़ा काम बचा है इसको खत्म करके जाओ। बोला नहीं साहब टाइम देखो। मैंने कहा हाँ जी 2 बज रहे हैं। बोला लंच टाइम। उसने मुझे डांट दिया, बोला लंच टाइम साहब, खाने के लिए कर रहे, पहले खाना उसके बाद काम होगा। मैं सीखा उससे, मैं सीखा, आप भी सीखो, आप भी समझो, आप इस हॉल में बैठाए गए क्यों टाइम वेस्ट करें। लिसन, ठीक नहीं लगेगा तो दुकान है, ठीक लगेगा तो भी दुकान है। ज्यादा ध्यान से सुन रहे, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? और इस कान से निकल के सीधे इधर नहीं जाता, इधर भी जाता है। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मजाक के लिए था कि इससे सुनना इससे निकालना, ऐसा नहीं होता है, जाता है इधर जाता है, मजबूरी है जाना, ऐसा नहीं इधर दोनों पाइप लगे इधर से उधर। अरे ये तो बायो पढ़ते ना भैया। लता भगवान खरे, दोनों वर्कर्स थे, हस्बैंड वाइफ, 3 बच्चियों की उन्होंने शादी भी कर ली, मजदूरी करते करते, ऐसे गरीब लोग होते। एक दिन पता चला उनको कि उनके हस्बैंड को बीमारी है, तो वो पास के गरीब लोगों के पास, जो उधर सस्ते डॉक्टर्स होंगे आपकी तरह हाई फाई नहीं, जहां आप पैसे फेंक सकते हैं, तो एक सस्ते डॉक्टर के पास गए। नहीं डॉक्टर सस्ते नहीं होते, डॉक्टर अच्छा होता है, पैसे कम लेता है। तो उसने चेक किया, अच्छा डॉक्टर था, उसने चेक किया, बताया इनको बड़ी बीमारी है, सिटी में जाना पड़ेगा। वो महाराष्ट्र के रहने वाले ये दोनों लोग, लता भगवान खरे उनका नाम, नाम में भी भगवान, भगवान कहाँ है, दो जगह बैठा हुआ है, इधर ही है, ढूंढना नहीं कहीं बाहर, जो जो आजकल नहीं जो लोग ढूंढ रहे हैं टीवी में, नहीं मार पिटाई कर रहे हैं, भगवान को ढूंढने निकले, बताइए यही है, आप हैं, आप हैं, आप हैं। तो लता भगवान खरे जब उनको पता चला कि उनके हस्बैंड को बड़ी बीमारी है, बाहर के डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा, मजदूर थे, मजदूर का क्या होता है बेटा, आज कमाया खर्च कर दिया कल फिर मजदूरी करेंगे, मतलब बहुत ज्यादा सेविंग्स नहीं होती। तो उन्होंने आसपास के लोगों से, जान पहचान के लोगों से कुछ उधार लिया और चले गए शहर दिखाने के लिए। शहर के बड़े हॉस्पिटल में पहुंचे, जो भी पैसा इकट्ठा किया था उससे टेस्ट वगैरह किए, तो डॉक्टर ने बताया नहीं इनको तो बड़ी प्रॉब्लम है, ऑपरेशन सर्जरी होगी और ज्यादा पैसा खर्च होगा। अब दोनों मजदूर थे, दोनों दुखी हो गए, वहीं हॉस्पिटल की डेस्क पे बैठ गए और सोचने लगे शायद इलाज नहीं कर पाएंगे। लेकिन लता भगवान खरे, क्योंकि उसके नाम में भगवान, उसके दिमाग में था नहीं मुझे तो अपने हस्बैंड को ठीक करना है, इलाज करवाना है, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। दोनों बैठे बैठे सोच रहे थे, वो सोच रहा था इलाज नहीं होगा, उसकी वाइफ सोच रही मुझे तो करवाना है। फिर भूख लगी तो सोचा हॉस्पिटल के कैंटीन से कुछ समोसे खरीद लेते हैं। जब गए तो वो थोड़ा सा महंगा था, तो सोचा ये तो रहने दो, बाहर चलते। बाहर आए, ठेले पे समोसे बेचने वाला था। लता भगवान खरे के दिमाग में क्या चल रहा है, मुझे तो अपने हस्बैंड को बचाना है, सर्जरी कराना है, चाहे कुछ भी हो जाए। पता है इसका मतलब क्या है? इफ यू कैन थिंक इट यू कैन डू इट। सोच नहीं पाते आपके साथ यही प्रॉब्लम है। और सोचना जानते किसे कहते हैं? डेली सपने देखना, डेली उसमें जीना। और जब आप उसमें जीने लगते हैं तो उसकी प्रक्रिया में जो भी चीजें हैं नेचुरली आपके साथ ऑकर करने लगती हैं।
सुबह उठना है, दौड़ना है, सर ने बोला था वहां बैठ के फ्रीडम देनी है माइंड को, माइंड फ्री होगा फिर घर आएंगे तो प्रोसेस अपने आप चलने लगता है. इफ यू कैन थिंक यू कैन डू इट. लता भगवान करे और उसके हस्बैंड जब बाहर आए उसके दिमाग में एक ही चीज चल रही है, अपने हस्बैंड को बचाना है, सर्जरी तो मुझे कराना है. और वो कहते ना भगवान क्यों नहीं का साथ देता, कि भगवान इधर, भगवान क्यों नहीं का साथ देता है जो यू कैन थिंक इट यू कैन डू. वो बाहर आए, छीने वाला समोसे बेच रहा था, उससे बोला भैया दो समोसे दे दो, 10 रुपए दिए समोसे लिए, आके बैठ के खा रहे हैं. उसके दिमाग में क्या चल रहा है, हस्बैंड को बचाना है. समोसा जैसे ही खत्म हुआ न्यूज़पेपर पे नजर पड़ी, ताजा ताजा पेपर था आज ही का ही बाई चांस, उसमें लिखा है अमरावती की मैराथन दौड़ जीतने वाले को बम्पर प्राइज. अमरावती महाराष्ट्र में, पता है कि नहीं, उस दौड़ को जीतने वाले को बम्पर प्राइज. जैसे ही उसने न्यूज पढ़ी उसकी आंखें खुल गई उस 60 ईयर लेडी की, और उसने कहा ये तो मुझे ही जीतनी. पहुंच गई थी अमरावती महाराष्ट्र स्टाइल में धोती बांधी और बोली जी जो ऑर्गेनाइजर थे कि हमें दौड़ना है, बोले अम्मा कहां दौड़ोगी गिर जाओगी रहने दो. बोला नहीं जी हमें दौड़ना है. रोने लगी, हाथ पैर जोड़ने लगी. तूने कहा इतना रो रही है चलो दौड़ने के लिए स्पीकर ही तो लगाना है, नंबर लगाते ना लगाते दौड़ा दे. उसने दौड़ना शुरू किया, पहले आसपास के लोग हंस रहे थे. जैसे जैसे उसने दौड़ना शुरू किया उसको नहीं पता कुछ भी, थोड़ी देर में लोग उसको चीयर करने लगे. उसको नहीं पता कि हम कितने लोगों को पीछे छोड़ते चले जा रहे हैं. उसने दौड़ना शुरू किया, दौड़ती चली गई, आखिरी में देखा तो लोग चिल्ला रहे हैं उसके लिए, रो रहे हैं, क्योंकि वो जब उसने अपने को देखा तो पीछे कोई नहीं, आगे थी विनर. और उस बार नहीं उसके बाद भी विनर, फिर दोबारा दौड़ी. क्यों? अब दिखाते हैं आपको लक नहीं ये मेहनत. 60 ईयर्स तक वो लगातार परिश्रम करती रही. मजदूर जानते हैं जीने कितने बार चढ़ता है स्टेयर्स को, फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर, एम आई राइट और नॉट. इसकी बॉडी स्ट्रांग थी, दिमाग स्ट्रांग था, उसका दिमाग फ्री था, उसके पास खोने के लिए कुछ नहीं था. आप हर दिन रोते रहते कि अब ये हो जाएगा, घर वाले मोबाइल खरीद देते मेरा बेटा कहीं खो, कहां खो जाएगा, इतना लंबा चौड़ा हो गया, 2-4 को ही उड़ाओ और देगा, खो जाएगा. डराते रहते बेटा कहीं गुम ना हो जाए, मोबाइल लेके जाना. और फिर जैसे ही थोड़ा सा लेट हुए घर से फोन आता, अरे कहाँ हो, और डांट पड़ना शुरू हो जाती, इतनी देर हो गई अभी तक नहीं है. अरे भाई दो डाउट पूछने लगे सर से तो लेट हो गए, उसमें क्या है. लेकिन सब परेशान होते एकदम व्याकुल. आप घर में देखना, थोड़ी देर के लिए घर में भी बैठना ऐसी खाली, आज देखेंगे घर में क्या चल रहा है. घर के सारे मेंबर्स को नोट करना, सब इधर उधर भाग रहे परेशानी में दिख रहे. कौन खा गया, मोबाइल, दिमाग खा गया लोगों का. सीरियसली बेटा आप आज ही जाके ऑब्जर्व करना कैसे सब लोग व्याकुल हैं, कितने टेंशन में, कितने डिप्रेशन में है. बट यहां एक्सेप्ट कोई नहीं करता कि आई एम इन डिप्रेशन. फॉरेन कंट्रीज में दे एक्सेप्ट, दे डू गो फॉर ट्रीटमेंट, दे डू इट एंड दे फील बेटर. So, लता भगवान करे लगातार अपने लक को बना रहे थे, मजदूरी कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, तो उनके अंदर बॉडी में वो ताकत थी. ऐसा नहीं कि वो एक ही दिन में दौड़े और जीत गए, एक चीज. दूसरा भरोसा, ये तो है ही नहीं, ना आपको अपने पे है, ना आपको अपने टीचर्स पे है, ना आपको अपने पेरेंट्स पे है, ना पेरेंट्स को आप पे है. हमेशा डराते रहे बेटा बोर्ड है, अरे रोज क्यों डरा रहे भाई, है तो है, हो जाएगा. वो कितनी तो बोर्ड के लिए प्रैक्टिस होती है, स्कूल 2 बार मॉडल टेस्ट कराएगा, बोर्ड वाले अलग से मॉडल पेपर डालेंगे, 90% पेपर वही है जो पिछले 10 साल में आया, आप चेक कर लो उठा के. उसके बाद भी आप 90% ले आओ तो इसमें कौन सी बहुत बड़ी तारीफ की बात है भाई. आप बोले थे अभी तो आपकी नंबर की बात नहीं करो, बिल्कुल नंबर की बात नहीं करो, आपसे यही कह रहा हूं. गोइंग Try to defend the subject. Try to go for the exams. जो अभी आपको कामयाबी दिला सकते हैं, अभी आपको एक पॉजिटिविटी दिला सकते हैं. आधे लोग साइंस इसलिए लेते हैं क्योंकि उनका 90% प्लस आया. क्यों भाई, क्यों इंटरेस्ट के सहारे नहीं जा रहे आप, क्यों कॉमर्स नहीं पढ़ना चाह रहे, क्यों ह्यूमैनिटीज में नहीं जाना चाह रहे, क्यों? क्योंकि आपने कुछ एक्सप्लोर नहीं किया 9-10.
एनटीएससी दे सकते हैं, नेशनल जूनियर साइंस ओलंपियाड दे सकते हैं, मैथमेटिक्स ओलंपियाड दे सकते हैं, विज्ञान पर ही एक एग्जाम होता है, सुना है कि नहीं? आई आवाज, चलो अच्छा लगा, लेकिन हम कुछ एक्सप्लोर ही नहीं कर रहे। और उससे भी ज्यादा जो सब्जेक्ट हम यहां स्कूल में पढ़ रहे हैं उसमें डेप्थ में क्यों ना चले जाएं। मैंने आपको बताया कि ये सारे अच्छे बच्चे, सो कॉल्ड मुझे बताए गए बच्चे तो सब अच्छे होते हैं, ये एनटीएससी स्कॉलर है, बार बार याद दिला रहा हूं, इन लोगों को 4 महीने में पूरा 10th का सिलेबस खत्म कर लेना चाहिए। इन लोगों से मतलब आप भी हैं, क्यों? जब आप एनटीएससी का एग्जाम देंगे तो 10th का भी सिलेबस होगा, 9th का भी होगा, am I right or not? और एक अलग से एग्जाम होगा, मेंटल एबिलिटी टेस्ट, am I right or not? मैट और सेट। और जब स्टेज 1 क्लियर करेंगे, why are you not going for stage 2 here? क्यों अभी स्टेज 2 की तैयारी शुरू ना कर दें? और अगर ऐसा करेंगे तो हमें क्या एडवांटेज होगा कि हम 11th 12th में क्या पढ़ेंगे ये डिसाइड करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। अगर हमें फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स अच्छा लगा तो साइंस में मैथ्स लेके चले जाएंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी अच्छा लगा तो बायो लेके चले जाएंगे, अच्छा नहीं लगा तो जबरदस्ती कॉमर्स में नहीं जाएंगे। एक्सप्लोर करो, ये अच्छा लगा चलो कॉमर्स ले लेते हैं। ये क्या है, क्या कॉमर्स में कम मेहनत है? क्या सीए बनने में कम मेहनत है? आपको जान के आश्चर्य होगा कि सीए बनना भी उतना ही डिफिकल्ट है जितना जेई क्वालिफाई करना। और एक और आसान बात, जेई क्वालिफाई करना और सीए बनना दोनों बाएं हाथ का काम, बहुत सस्ता काम है, बहुत आसान काम है। क्यों जानते, क्यों जानते? मोबाइल खा गया। एक एक आंकड़ा देते हैं बेटा आपको, हर एक चीज साइंटिफिक प्रूफ, मेरे पास कोई भी हवा की बात नहीं है। आपने आईआईटी सुना होगा ना, उसके लिए जेई एडवांस का एग्जाम होता है। आपको बड़ा दुख भरी अपने देश की कहानी, अपने बच्चों के बारे में, यानी जो बैठे हैं उनके बारे में बता रहा हूँ। आपको जान के आश्चर्य होगा और अच्छा भी लगेगा, वाह अच्छा, मतलब हम तो क्वालिफाई कर ही लेंगे। उस जेईई एडवांस एग्जाम में जो एग्जाम है उसमें जानते कितने लोगों को बिठाने की जरूरत होती है? 2,50,000। कितने? एंड यू वुड बी सरप्राइज टू नो 1,41,000 बैठे थे पिछले साल। 1,41,000 स्टूडेंट्स अपीयर्ड इन जेईई एडवांस एग्जाम एंड हाउ मेनी वैकेंसीज फॉर द कैंडिडेट्स? 2,50,000। 1,10,000 पीपल आर मिसिंग। पहले जेई मेन होता है, उसमें 2,50,000 को क्वालिफाई किया जाता है कि जेई एडवांस में बैठ जाओ, लेकिन 1,10,000 लोग करीब करीब उदास हो जाते हैं कि हम कहां इतने बड़े एग्जाम में बैठे। एंड हाउ 1,41,000 देयर इज 16,000 सीट्स इन जेईई एडवांस। क्यों? कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस ही खो गया। क्या कॉन्फिडेंस इतनी बड़ी चीज है? क्या कॉन्फिडेंस हमारे पास अभी हो तो हम अभी स्कूल में चमत्कार करने लगेंगे? यस। क्या देखेंगे कॉन्फिडेंस से क्या हो सकता है? दिखाएं क्या? एकदम लाइव दिखाते हैं, आप भी कहेंगे हाँ ऐसा तो सच है। देखेंगे क्या? 5-7 मिनट बचे, 5 मिनट, ओके ज्यादा नहीं लेंगे, 5-7 मिनट ले सकते हैं ना? Yes, अगर आपको ठीक लग रहा हो तो। फिर ये कॉन्फिडेंस दिखाते हैं, फिर लास्ट में फॉर्मूला वाइंड अप करते हैं और एक कविता, जैसा मेरा रहता है हमेशा कविता सुनाना अच्छा लगता है मुझे। आप किस क्लास में हैं? 10th। फ्यूचर में टाइम मशीन में बैठ गए हम लोग, तैयार हैं? Yes, और पहुंच गए जी हम लोग May 26, 2023। कहां पे हैं? 26 मई 2023। अगर बोर्ड सही टाइम पे हुआ यानी मार्च में, तो मई में क्या आएगा? रिजल्ट। अच्छा सब समझ आ है, रिजल्ट। आज 26 मई 2023 है, सुबह आंख खुली रिजल्ट आने वाला है। सबसे पहला काम जो पूरे 2 साल नहीं किया होगा, प्रभु आज बचा लेना बाकी देख लेंगे। प्रभु तो ऐसे ही मौके पे याद आते हैं। जैसे आंख खुली सबसे पहला ये स्टेटमेंट दिमाग में आया, इतनी देर में फोन बज गया, दोस्त का फोन, अरे रिजल्ट आ गया है, आई गॉट 92%, 96 इन मैथ, 94 इन साइंस एंड एस एस सी करके उसने बताए। इससे पहले कि आपका रोल नंबर पूछता आपने फोन काट दिया। जल्दी से
लैपटॉप ऑन किया और अपना वो एनरोलमेंट नंबर या रोल नंबर डाल के चेक करने की कोशिश, लेकिन वो काफी रश था, वेबसाइट हैंग हो रही थी तो अपना रिजल्ट चेक नहीं हुआ। लेकिन रिजल्ट तो आजकल काफी हाई फाई है, मोबाइल से भी आ जाता है, मोबाइल पे एक एसएमएस किया उससे भी आता है, वो भी वापस नहीं आ रहा है क्योंकि काफी रश है, लैक्स ऑफ स्टूडेंट्स आर ट्राइंग टू सी द रिजल्ट। इसी गेम में कि अगर स्कूल चले तो वहां रिजल्ट आ गया होगा, मेरी बात पे ध्यान दीजिएगा, बीच में डिस्टर्बेंस आपको हो सकते हैं लेकिन मेरी बात पे फोकस करिए। बीच में आ गया कि स्कूल चले वहां रिजल्ट आ गया होगा, और जैसे ही स्कूल में आए यहां पूछा, ध्यान देना कॉन्फिडेंस कैसे आपको बदल सकता है, कैसे आप अपने दिमाग का मैक्सिमम यूज कर सकते हैं। बाई चांस आप इधर ही नेहरू नगर में रहते थे, पता चला स्कूल में रिजल्ट आ गया, दौड़ते हुए स्कूल आए और रिसेप्शन पे पूछा वो रिजल्ट कहाँ है, बोला मैम ऊपर फर्स्ट फ्लोर रूम नंबर 102 में बैठी हुई। दौड़ती हुई सीढ़ियों की तरफ गए, दिमाग में क्या चल रहा है, प्रभु आज बचा लेना। दौड़ती हुई सीढ़ी दूसरी सीढ़ी पर रखे था, धड़ाम से गिरी, पैर में चोट लग गई। लंगड़ाते हुए सीढ़ियां चढ़ी और दिमाग में क्या चल रहा है, अब नहीं, अब दूसरी चीज, आज का दिन ही खराब है, अभी वो नहीं चल रहा है, प्रभु बचा ले रहा, क्योंकि वो फोकस शिफ्ट हो गया ना, कॉन्सेंट्रेशन। पैर गिरे और लंगड़ाते हुए सीढ़ियां चढ़ी, फर्स्ट फ्लोर पे स्वीपर सफाई कर रहा था, पानी डाला हुआ था, हड़बड़ाहट में जैसे ही वहां पहुंचे उधर पे फिर से गिरे। एक फायदा हो गया, सीधे रूम नंबर 102, एक फायदा हो गया ना, सीधे पहुंच गए, उठ के खड़े हुए, आज का दिन बहुत खराब है, कुछ तो इसी लेक्चर में ही सोच रहे होंगे कहां भग गए, आज का दिन बहुत खराब। उठे किसी तरीके से, पीछे टीचर का हाथ आया कंधे पे, मुड़ के देखा, टीचर ने बोला अरे यहाँ यू गॉट 100% इन मार्क्स, जैसे ही बोला 100% हाथ सीधा हो गया जिसमें चोट लगी, बोला यू आर द टॉपर, पैर भी सीधा हो गया, यू आर द, जैसे टीचर ने बोला यू आर द टॉपर और वो मुंह से आवाज ही नहीं निकल रही है सर को जो थैंक यू बोलना है, पूरी ताकत लगाई, अंदर तो चल रहा है ना, अंदर तो तूफान है, आई एम द टॉपर, आई एम द किंग, किसी तरीके से मुंह से थैंक यू निकाला, टीचर को जो भी रेस्पेक्ट देते थे, पैर छुए, वो पानी जहां फिसले थे दौड़ते हुए निकल गए, वो सीढ़ियां जो थोड़ी देर पहले लंगड़ाते हुए चढ़ी थी दौड़ते हुए उतर गए, क्यों घर पहुंच के मिठाई भी तो बचती है अभी। सी माई डियर स्टूडेंट, कॉन्फिडेंस क्या करा सकता है आपसे, इसकी पावर देखो आप, पॉजिटिव थिंकिंग की पावर देखो। आई एम हियर टू टेल यू फ्री योर माइंड, और फ्री करने का एकदम सिंपल तरीका है 7 days जीरो यूज ऑफ मोबाइल। अगर ये कॉन्फिडेंस आज से आना शुरू हो जाए, आज से पॉजिटिविटी में जीना शुरू हो जाए, किसको रिजल्ट की चिंता, कोई अच्छी चीज आने पे तो कॉन्फिडेंट हो ही जाते हैं हम, दर्द भी भूल जाते हैं, सब कुछ भूल जाते हैं, मैं राइट और नॉट। अगर ये कॉन्फिडेंस, अगर ये चीज अभी से आना शुरू हो जाए तो आप चमत्कार कर सकते हैं। माय डियर स्टूडेंट, मेरे पास टाइम के लिए मुझे बार बार बोला जा रहा है इसलिए मुझे खत्म करना पड़ेगा, नहीं तो फिर कभी हम दोबारा मिलेंगे। बस चलते चलते एक बात आपके साथ शेयर करना चाह रहे हैं, क्या फॉर्मूला है, डेली 10 minutes या तो मॉर्निंग में इवनिंग में फास्ट रनिंग, और पार्क में आंख बंद करके 10 minutes बैठ जाना, कुछ सोचने के लिए नहीं कह रहा हूं। मोबाइल का जीरो यूज पहले 7 days, फिर धीरे धीरे उसको डिक्रीज करके 1 hour पे ले जाओ। कोई एक सब्जेक्ट जो आपको अच्छा लगने लगे उसको एक्सप्लोर करो और उसमें दिए जाने वाले एग्जाम को सर्च करो, और 9th-10th में रहते रहते अगर एक भी एग्जाम में आपने एक भी लेवल क्रॉस कर लिया तो कॉन्फिडेंस डबल ट्रिपल हो जाएगा, और आप ये डिसाइड कर पाओगे कि 11th-12th में मैं क्या पढ़ूं। राइट, अगली बार फिर मिलेंगे और ढेर सारी बात करेंगे, तब मैं रिक्वेस्ट करूंगा मुझे 2 घंटे दिए जाए, चलेगा? Yes. पीछे से आवाज नहीं आया, चलेगा? Yes. जो है तुम्हारे पास, आखिरी कविता जो मेरी पंच लाइन है, सबसे पहली मैंने यही कविता बनाई थी जब लिखना शुरू किया, और ये हमेशा कामयाब करती है मुझे भी, तो शायद आपको भी करे। जो है तुम्हारे पास, साहस, विश्वास और निष्ठा, करेज, फेथ, डेडिकेशन। जो है तुम्हारे पास साहस, विश्वास और निष्ठा, तो जीत तुम्हारी होगी, वरना हार तो कब की तुम्हारे साथ।
जीतने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता है, कभी भी आसानी से हार जाओगे। सब कुछ किसके लिए करना पड़ता है? जीतने के लिए। क्या चाहिए? करेज। इस लाइफ स्पैन में भरा हुआ है, आपके अंदर है फेथ अपने आप में, अपने टीचर में। यस, दे आर द बेस्ट, जो यहां पढ़ा रहे हैं, कहीं भी पढ़ा रहे, दे आर द बेस्ट। डेडिकेशन। अगर इस लेक्चर को सुनने आए थे तो अभी सिर्फ इस लेक्चर को सुनना था, और कोई मतलब नहीं, कोई फायदा नहीं बाकी इससे लाइफ का। अगर हमने इसको 100% दिया, यानी आई एम सक्सेसफुल, आई एम एंजॉइंग द लाइफ, दैट्स इट। जो है तुम्हारे पास साहस, विश्वास और निष्ठा, तो जीत तुम्हारी होगी, वरना हार तो कब की तुम्हारे साथ है। थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग योर टाइम एंड फीलिंग्स विद मी। थैंक यू वेरी मच।